बदलाव की उड़ान। एक घने जंगल में एक विशाल बरगद के पेड़ पर चिंटू और पिंटू नाम के दो पक्षी रहते थे। उनका घोंसला बहुत आरामदायक था और उनका जीवन बहुत सरल और खुशहाल था। उन्हें कभी भी भोजन या सुरक्षा की चिंता नहीं करनी पड़ती थी, क्योंकि वो पेड़ ही उनकी दुनिया थी। लेकिन एक रात एक भयानक तूफान आया। तेज हवाएं चली, बिजली कड़की और पेड़ ऐसे हिलने लगे जैसे वे टूट जाएंगे। अचानक एक जोरदार गड़गड़ाहट के साथ वो मोटी डाल टूट गई जिस पर उनका घोंसला था, और वे नीचे जमीन पर आ गिरे। सुबह होने पर उन्होंने खुद को जमीन पर अपने टूटे हुए घर के पास पाया। चिंटू बहुत डर गया और दुखी हो गया। वो कहने लगा, अब हम क्या करेंगे? हमारा सुंदर घर चला गया, सब कुछ खत्म हो गया। वो टूटे हुए घोंसले को ही देखता रहा। पिंटू भी डरा हुआ था, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। उसने चिंटू से कहा, दोस्त, हमें यहाँ से निकलना होगा। यहाँ न तो भोजन है और न ही सुरक्षा। हमें एक नया घर खोजना होगा, इससे पहले कि कोई खतरा आ जाए। लेकिन चिंटू डर से कांप रहा था। नहीं, मैं कहीं नहीं जाऊंगा, वो चिल्लाया। ये पेड़ ही हमारा घर है। बाहर की दुनिया खतरनाक है। क्या होगा अगर हमें कोई शिकारी मिल जाए? क्या होगा अगर हमें कोई नया घर न मिले? पिंटू समझ गया कि डर ने चिंटू को जकड़ लिया है। उसने फैसला किया, मैं अकेले ही जाऊंगा और एक नया घर ढूंढूंगा। ये कहकर पिंटू ने गहरी सांस ली और अनजान जंगल की ओर उड़ चला, अपने दोस्त को पीछे छोड़कर। कुछ देर उड़ने के बाद पिंटू को एक सुंदर झरना और उसके पास मीठे रसीले फलों से लदे कई पेड़ मिले। वो जगह उनके पुराने घर से भी ज्यादा अच्छी और सुरक्षित थी। उसे एक नई आशा और आजादी का एहसास हुआ। इस बीच चिंटू टूटी हुई डाल के पास अकेला, भूखा और ठंड से कांप रहा था। उसका डर अब भूख और अकेलेपन की सच्चाई में बदल रहा था। उसे पिंटू की बातें याद आ रही थी और उसे अपनी गलती का एहसास हो रहा था। तभी पिंटू वापस आया। वो पहले से ज्यादा आत्मविश्वासी और खुश लग रहा था। उसने चिंटू को उस नई और अद्भुत जगह के बारे में बताया और उसे अपने साथ चलने के लिए प्रोत्साहित किया। डरो मत, मैं तुम्हारे साथ हूँ, उसने कहा। पिंटू में आए बदलाव और अपनी खराब हालत को देखकर चिंटू ने आखिरकार अपने डर पर काबू पाने का फैसला किया। उसने अपने दोस्त पर भरोसा किया और एक लंबी उड़ान के लिए पंख फैलाए। वे दोनों एक साथ एक नए और बेहतर भविष्य की ओर उड़ चले।